जहां बारिश गिरती है वहीं छुपे रहते हैं बचपन के सबसे प्यारे पल। शाम का वक्त, आसमान में हल्की गड़गड़ाहट और खेत में नहर का पानी भर आया है। रजत और उसका दोस्त मिलन नंगे पांव दौड़ते चले आए, हाथ में जाल नहीं, सिर्फ एक बाल्टी। रजत बोला, जाल नहीं सही, किस्मत साथ हो तो कुछ न कुछ तो मिलेगा ही। 5 मिनट बाद बाल्टी में उछल रही थी 2 मोटी शिंग मछलियां। मिलन हंसते हुए बोला, बारिश सिर्फ भिगोती नहीं, खिलाती भी है। रजत मुस्कुराकर बोला, और ऐसे पल सिर्फ मानसून ही दे सकता है।